इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन? तो नमस्कार दोस्तों, आपके साथ में है हमारे एक कोलकाता से आए हुए स्टूडेंट। आपका नाम क्या है सर? आपका नाम पुष्पित बोने का, मैं एशिया का लिमिटेड का स्टूडेंट। चलिए ठीक है, बताइए आप क्या बताने वाले सर? आज बांग्ला से बोल छी, हम बोल छी कि हमारे लाइट आईसी सेक्शन में की कोरे इनपुट आछे, वोल्टेज की कोरे आउटपुट जाछे, कोटा कॉइल लगाना थाके, कोटा आई एन सिग्नल आछे, क्या भाग बूस्ट होय आ क्या भाग हमारे चार ए डिस्प्ले लाइट का पे जॉइन है, पूरा डिटेल से बोलबो। তাই আজ বলছি যে আমাদের ইনপুট সিগন্যাল আছে দুটো জায়গা থেকে আসতে পারবে, এক হচ্ছে পাওয়ার আসছে, এক হচ্ছে ভিব্যাক, দুটো জায়গায় আছে। এর মধ্যে সিরিজে থাকতে হবে কয়েল বা রেজিস্টার, থাকতে পারে নাও থাকতে পারে, এই জায়গায়। তার মধ্যে প্যারালাল মে থাকতে পারে ক্যাপাসিটর, এখানে ক্যাপাসিটর থাকবে বুস্ট কয়েলে আগে, কারণ পিওর ডিসি না হলে বুস্ট কয়েল হবে না, ওই জন্য বুস্ট কয়েলে আগে ক্যাপাসিটর থাকবে। আর বুস্টার হয়ে এখানে আসবে লাইন, ইনপুট লাইন হচ্ছে এটা, ইনপুট লাইন, ইনপুট লাইন থেকে এখানে ডায়োড আছে, ডায়োড এখানে আসবে, এখানে 4.4 ভোল্ট দিন না, 3.7 সে 4.2 তক দিন না ভোল্ট আইগা। अब ये है ये सिग्नल, इसमें ये सिग्नल आते हैं, ये सिग्नल आते हैं सीपू देखे, सीपू देखे ये सिग्नल आते हैं, ये सिग्नल आगे तक का रजिस्टर, ये सिग्नल आगे तक का रजिस्टर, रजिस्टर आते हैं ये सिग्नल, ये सिग्नल आते हैं कौन, ये आईसी लाइट आईसी काज करे बूस्ट कॉइल बना, बूस्ट वोल्टेज बूस्ट करे, वोल्टेज बूस्ट करे वो तक 4.8 के 40 वोल्ट বা 12 ভোল্ট বা 24 ভোল্ট এরকম করে পাঠায়, যেমন যেমন পৃথিবীতে যেমন যেমন করে যেমন যেমন করে করে পাঠাবে, ও পাঠাবে এই ডায়োডের মাইনাসে, এই ডায়োডের মাইনাসে পাঠাবে, কারণ এই ডায়োডটা এখানে লাগা হয়, এই 24 ভোল্টটাতে ব্যাক করে এই ডায়োডটা শুধু অন হয়ে কাজ করে, ঠিক আছে, এদিকে আছে। এবার এই বোর্ড এখানে এসে এখানে প্লাসে জুড়ে যাবে, ডিসপ্লেতে ডিসপ্লে জুড়ে যাবে, ডিসপ্লে লাইন জ্বলবে। এবারে মান লো আগাম ভাবু আপনার এখান থেকে লাইন ওপেন হয়ে যায়, সাপোজ এখান থেকে যদি লাইন ওপেন হয়ে যায়, এখান থেকে না লাইন এখানে আসে, তাহলে সিধা এখান থেকে জানবো আমার ভিভার যেখান থেকে লাইন এসে সেখান থেকে মারতে হবে পাওয়ার আইসি থেকে বা ভিভার থেকে মারতে, যদি পাওয়ার আইসি হয় পাওয়ার আইসি এর পাশে একটা ক্যাপাসিটর হবে, ওখান থেকে মারতে পারি, যাহা ভিভার থেকে উঠালো না ওখান থেকে মারতে পারি বা এখান থেকে মারতে পারি, এই হচ্ছে ব্যাপার সাধারণত। এর মধ্যে প্রথমে আমাদের যদি লাগাই চেক করা, প্রথমে আমাদের ডায়োড চেক করা উচিত, কারণ ডায়োড যদি ঠিক থাকে এখান থেকে লাইন আসছে, এখানে ডায়োড যদি আমরা 4.4 ভোল্টেজ পাই তাহলে এখান থেকে লাইনটা ক্লিয়ার আছে, সব এখানে আছে, ডায়োড পরে যদি বুস্ট হয়ে ইএমআই সিগন্যাল, ইএমআই যদি সিগন্যাল আসে তাহলে বুস্ট হচ্ছে, বুস্ট করলে বুস্ট হয় তাহলে বুস্ট এখানে আছে, এসে আর কিছু বুঝনা হয় কিছু মানে ক্লাস में जो भी है। अच्छा चलो, चलिए ये वाली बात हो रही है, आ जाइए तो पूछिए इनसे कौन सवाल पूछना चाहता है इसके बारे में, इसके बारे में कौन पूछना चाहता है, हाथ उठाओ पूछो, बंगाली में, तुम तो बंगाली के हो ना, जो जो बंगाली में वो बंगाली में पूछो, बोलो बैक टू खराब होगा, তাহলে আমরা কি করে বুঝবো যে বুস্ট কয়েলটা খারাপ আছে, বুস্ট কয়েলটা খারাপ আছে যদি খারাপ হয়ে যায়, কিন্তু যদি রিডিং না আসে প্রথমে দুই তিনটে বার হয়ে যাবে, প্রথমে যদি এখান থেকে রিডিং এখান না আসে, এখানে যদি ভোল্ট না আসে তাহলে ভাববে বুস্ট কয়েল এখান থেকে লিক আছে, ঠিক আছে, বুস্ট কয়েল পে ও টিপস নেই হ্যায় চেক করনে কে লিয়ে, তো কেসে চেক করোগে 0.5 সে বিনা নিকালে, তো ইয়াহ পে জো ইনপুট আ রাহা হ্যায় বাহিনে বোল রাহা হ্যায়, ইয়াহ পে জো ইনপুট আ রাহা হ্যায় আর ইয়াহ পে জো আউটপুট নিকল রাহা হ্যায়, দোনো ওর সিরিয়াল পে রাখতে কে তো ইয়াহ পে বুস্ট কয়েল হো গিয়া না, কিতনে ওহম পে রাখতে মাল্টিমিটার পে, 200 ওহম মে, অর কোই পুছনা চাহতা হ্যায় কুছ, অর কোই সওয়াল কোই, হ্যাঁ আরে কুছ ভি পুছ লো, হ্যাঁ পুছো, ইএন সিগন্যাল না আসে ওখানে তাহলে বুস্ট তো হবে না, খুঁজে নিয়ে এখানে লাগিয়ে দিলে এই অ্যাক্টিভ হয়ে যাবে, তো কিতনা কম্পিটেন্স হ্যায় ইয়ে দেখ রহে হো আপ, তালি বাজা দিজিয়ে। তো বাতাও কেসা লাগা আপকো?
सर मुझे तो यहाँ बहुत अच्छा लगा, यहाँ पे इतना अच्छी तरह से समझा के सिखाते है, और भी रात में भी हम लोग जब यहाँ पे आए, यहाँ पे रात को मेरा क्लास में क्लास हो जाने के बाद जब हम लोग रूम पे चले जाते हैं, फिर यहाँ से सर जाके रात को भी हम लोग को सिखाते है, पर मैं नहीं वो दूसरे जाके सिखाते है, हम लोग कहते भूल भी जाते नहीं तो अगली क्लास वाले बोलेंगे सर आप आए नहीं था हमको, जाते है तो है तो अच्छा लगा आपको यहाँ पे आके, बहुत अच्छा लगा, ये भी अच्छा, मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे आ पाया, ये मेरा चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच, और आपने इतना अच्छा डिटेलिंग बताया। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, अगर आपने कुछ भी सीखा, और अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो हमने ऐसे बहुत सारे वीडियो डाले हैं उनको देख सकते हैं, और फिर भी मैं कहूंगा कि वीडियो से अगर आपको प्रॉपर नॉलेज नहीं मिलता है तो किसी भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन कीजिए अपने घर के आसपास, या जो भी आपको लगता है वो आपको समझ में आता है उसको ज्वाइन कीजिए, और अगर आपको लगता है कि आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे नंबर दिए हैं, आप वहाँ पर कॉल लगा सकते हैं। हाँ जी बोलो, मेरा एक चैनल है YouTube का, मोबाइल के यार का नाम है। अच्छा हाँ, अपने चैनल के बारे में बता दो, तुम्हारा बंद चुका है? तो बंगाली में डालते हो कि हिंदी में डालते हो? बंगाली में डालते हो। तो आपका दोस्तों इनके चैनल पे सब्सक्राइब करें, इनके चैनल की लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दे दूंगा, आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगी। चैनल का नाम है फोन केयर, फोन केयर, तो इंडिया बेस्ट फोन केयर, है ना? चलिए थैंक यू वेरी मच। ऐसे हम फाइलों की फ्लैशिंग करें तो आप आज ही डाउनलोड करें एक ऐप्स जो आज हमने लॉन्च किया है। तो आपको करना क्या है कि आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है, एशिया टेलीकॉम लिखना है दोस्तों, कोई सा भी ऐप्स मेरा खोल लेना है, और ऐप्स के नीचे आप जाएंगे और यहाँ पर आपको देवरत्न अग्रवाल दिखाई देगा और मेरे बहुत सारे ऐप्स दिखाई देंगे, वहाँ पे आप मोर पे क्लिक करें दोस्तों। तो यहाँ पर सबसे नीचे में एक आपको ऐप्स मिलेगा मोबाइल सॉफ्टवेयर ट्रेनिंग, तो ये जो आपको ऐप्स है इसकी लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगी, डायरेक्ट आप उसको क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे, इसको आज के डाउनलोड करें। केवल 2.1 MB का ये ऐप्स है दोस्तों, और इसमें मैंने बताया है सब तरह की फ्लैशिंग, और इसमें मैंने आपको यहाँ पर सब तरह के यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर होते हैं जो एक इंस्टीट्यूट में बताया जाता है, तो यहाँ पर आपको मैंने कोशिश की है कि सब तरह के यहाँ पर ज्ञान दू। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना है इसको ओपन, और इसको इंस्टॉल करने के बाद में दोस्तों ये जैसे ही ओपन होता है तो इस तरह का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। आपको करना है एंटर टू इंस्टीट्यूट, तो आपको यहाँ पे एंटर टू इंस्टीट्यूट पे क्लिक करना है, और जैसे आप इसको क्लिक करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे आ जाएंगे मोबाइल सॉफ्टवेयर फॉल्ट, तो यहाँ क्या मोबाइल सॉफ्टवेयर के क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं, स्मार्टफोन रिपेयरिंग होता क्या है, फ्लैशिंग किसे कहते हैं, फ्लैशिंग के टाइप, यूएसबी केबल से क्या फ्लैश किया जाता है, फ्लैशिंग तो मोबाइल फ्लैशिंग विद यूएसबी केबल क्या होती है, मोबाइल फ्लैशिंग विद विदाउट यूएसबी केबल अगर हम बात करें, विद बॉक्स यहाँ पे सब बताया गया है, स्टॉक रोम, कस्टम रोम, रिकवरी टाइप, कस्टम रिकवरी, स्टॉक रिकवरी, और दोस्तों यहाँ पे आपको सब हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा, और हाउ टू यूज रिकवरी मोड और ये सारी चीज़ें हैं, व्हाट इज मोबाइल फ्लैशिंग टूल, सीपीयू बेस क्या होता है, तो यहाँ पे आईफोन की फ्लैशिंग, उसका आईफोन का टूल, आईफोन का ड्राइवर, यहाँ पे सब कुछ देखो दोस्तों आपको यहाँ पे सब कुछ देखने को मिलेगा। आईफोन एप्पल में पासकोड कैसे अनलॉक करते हैं, डीएफयू मोड पे कैसे लाते हैं, सैमसंग का सारे उसके सारे वर्जन आपको यहाँ पे वन क्लिक से आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसके सारे ड्राइवर आप डाउनलोड कर सकते हैं, FRP reactivation, और यहाँ पे Samsung FRP tool, MediaTek, तो यहाँ पर आपको MediaTek के सारे मिल जाएंगे स्टेप बाय स्टेप बकायदा पिक्चर के साथ, Xiaomi में मिल जाएगा आपको Xiaomi के टूल, कैसे उसको अनलॉक करें अकाउंट, स्प्रेक्टम मोबाइल, तो दोस्तों यहाँ पे आपको नोकिया, और फिर उसके बाद में फ्लैशिंग बॉक्स के क्रैक वर्जन, GSM टूल, तो यहाँ पे आपको दोस्तों ये सब देखने को मिलेंगे। तो इसको आज ही डाउनलोड करें और इसका लाभ उठाएं दोस्तों, और अगर आपको इससे संबंधित कुछ भी पूछना है तो आप इसमें कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, कॉल मत कीजिएगा। अगर आपको रिपेयरिंग सीखनी है खुद हमारे इंस्टीट्यूट आके, तो आपको जो नंबर फ्लैश हो रहा है उस पर कॉल कर दीजिएगा, और वो भी आपसे कॉल कर सकते हैं 12 और 5 बजे के बीच में। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, हमारे सर की ये एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग बुक है, आप लोग जो भी मोबाइल रिपेयरिंग के बारे में सीखना चाहते हैं आप इस बुक से सीख सकते हैं, इसमें बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की सभी जानकारियां उपलब्ध हैं। जो भी दोस्त हमारे इंस्टीट्यूट नहीं आ पा रहे किसी कारण से,
दूर होने के कारण किसी वजह से वो इस बुक को खरीद के अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। आपको मोबाइल रिपेयरिंग के बारे में जो भी डाउट्स हैं हार्डवेयर के रिपेयरिंग को लेके, आप इस बुक से सब क्लियर कर सकते हैं और अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। आप इस बुक को ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं, वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, इसमें बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक की सभी जानकारी है। थैंक यू। थैंक यू। An ISO 9001 and 2008 certified institute. Asia Telecom. Advanced Mobile Repairing Institute. Call for admission 9644139972. Download mobile free repairing Android apps. Link in description.